हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है यार गैजेट वर्ल्ड में। और मैं आज आप लोग को बताने वाला हूँ कि आपके जियो फ़ोन में रिंगटोन नहीं बज रहा, रिंगटोन का प्रॉब्लम आ रहा है, आवाज़ नहीं आ रही आपको। और सामने के जो स्पीकर जहाँ से फ़ोन करने पर बात आती है वहाँ से रिंगटोन का आवाज़ आ रहा है, या तो फिर वहाँ से आवाज़ आ रहा है और आपका स्पीकर काम नहीं कर रहा है। तो उसका सॉल्यूशन मैं देने वाला हूँ। तो सिंपली आपको पहले तो सेटिंग में जाने जाना है। सेटिंग में जाके आप लोग को पहले सेटिंग चेक कर लेना है कि सेटिंग तो आप लोग नहीं ख़राब हो गया है। तो सेटिंग में जाने के बाद आपको साउंड का ऑप्शन उधर मिल जाएगा। साइड क्लिक करने के बाद यहाँ पे वॉल्यूम का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आप लोग जो जो यहाँ पर काम रहेगा, जैसे कि देख पाएंगे यहाँ पर रिंगटोन, मीडिया, अलार्म। तो यहाँ पे जो आपका काम रहेगा, जिसकी ज़रूरत आप लोग को रहेगी, उसको बढ़ा लेना है सर। फिर उसके बाद आप लोग को क्या करना है, इधर हैज़ जहाँ पे लिखा रहता है उसको क्लिक करके रखना है। वहाँ पे आप लोग को देख लेना है वाइब्रेट ओनली पे तो नहीं है आपका, तो उसके ऊपर से आपको हटा लेना है। कहीं इससे भी आप लोग का नहीं सही होता है, आप कहीं कॉल करते हैं और आपको आवाज़ सब भी नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे मैंने अभी कॉल किया और आवाज़ नहीं आ रहा है। आगे की तरफ से मेरे को आवाज़ आ रहा है, अब आप लोग सुन पाएंगे तो सुन सकते हैं। आगे की तरफ से आवाज़ आ रहा है और पीछे के स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है। मतलब कॉल का रिंगटोन आगे की तरफ से आवाज़ आ रहा है और पीछे की तरफ से नहीं आ रहा है। और नहीं आ रहा है तो भी इसका सॉल्यूशन भी है मेरे पास। तो आप लोग को क्या करना है मालूम है, सिंपली आप लोग को रेड वाला बटन दबा के रखना है और यहाँ पावर ऑफ और रीस्टार्ट का ऑप्शन मिल जाता है आप लोग को। तो यहाँ पे आप लोग को रीस्टार्ट पे क्लिक कर देना है। रीस्टार्ट पे क्लिक करने के बाद आप लोग को ये मोबाइल को रीस्टार्ट कर लेना है। मोबाइल को आप लोग रीस्टार्ट कर लेंगे। उसके बाद आप लोग को मैं बता देता हूँ कहीं आप लोग का यार प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है यार। प्लीज़ यार लाइक कर देना वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर देना कि आप लोग को और अच्छी वीडियोस मिलते रहें। और आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम दूसरे रिगार्डिंग, आपको मोबाइल के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम हो यार, तो कमेंट कर देना आप लोग। मैं उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाकर आप लोग को दे दूँगा। तो प्लीज़ यार वीडियो कहीं आप लोग को अच्छा लगे और आप लोग का इस वीडियो से काम बन जाए तो आप लोग प्लीज़ यार सब्सक्राइब करके जाना। तो मैं अब डायरेक्ट चालू करके दिखाऊँगा और मैं अब कॉल लगाऊँगा तो अब उसके अंदर से मतलब रिंगटोन की आवाज़ अब आएगी। रीस्टार्ट आप लोग को एक बार कर लेना बस। जैसे कि आप लोग अब देख पाएंगे तो यहाँ पर आवाज़ आ रही है।